आखिर प्लेन के अंदर टॉयलेट फ्लश करने पर इतनी तेज आवाज आती है, लेकिन कैसे? दरअसल ग्राउंड टॉयलेट वाला सिस्टम प्लेन में इस्तेमाल नहीं किया जाता क्योंकि उसमें ज्यादा पानी इस्तेमाल होता है और इसी वजह से कम पानी से काम चलाने के लिए प्लेन के अंदर वैक्यूम टॉयलेट लगाए जाते हैं, जो कि आपके मलबे को 480 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से लेकर अंदर जाता है और एक वेस्ट टैंक में भेज देता है। और इसी कारण तो हमको ऐसी तेज आवाज सुनाई देती है। लेकिन एक बार एक औरत ने प्लेन की टॉयलेट सीट पर बैठकर फ्लश बटन दबा दिया था, फिर उसके साथ क्या होना था ये तो आपको पता ही होगा।